अरे भाई, भिंडी तो सबको पसंद है, मगर एक ही टाइप से बनाओगे तो कैसे पसंद आएगी। थोड़ी अलग टाइप से आज बनाते हैं। यहाँ पे हमने भिंडी को धोकर 1 इंच की लंबाई में मैंने सारी भिंडी को काट कर रख ली थी। कुछ मसाले को ऐड करेंगे। इसमें हमने बेसन और चावल का आटा, 1 चम्मच पीनट्स के पाउडर लिए थे और नींबू का रस, सभी को अच्छे से मिलाएंगे। इसे हाथों से मत मिलाइएगा, थोड़े से पानी के छिट्टे भी मारेंगे और इसे मिलाकर रख लेंगे। तेल एकदम अच्छी गर्म होनी चाहिए। भिंडी को डालकर चेक करेंगे, एकदम तेल अच्छी गर्म होनी चाहिए। एकदम हाई फ्लेम पर भिंडी को हम क्रिस्पी करेंगे, मतलब कि फ्राई करेंगे, तलेंगे। तो यहाँ पे भिंडी को हमें हल्की फुल्की चलानी है, बार बार चलानी भी नहीं है। और यहाँ पे क्रिस्पी भिंडी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, कभी कभी इस तरीके से भी खाना बनाया करें, कभी कभी भिंडी को इस तरीके से बनाएं कि खाने वाले भी आपके हाथों को चूम सके और बोल सके, अरे वाह, भिंडी हो तो ऐसी। आप लोगों को कैसी लगी जरूर बताइएगा।